हेलो व्यूअर्स, एचवीएसी सिंप्लीफाइड ऑनलाइन ट्रेनिंग चैनल पर आप सबका स्वागत है। इस वीडियो का टॉपिक है एचवीएसी ड्राफ्टिंग सीलिंग माउंटेड फैन कॉइल यूनिट पार्ट 2। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे सीलिंग माउंटेड फैन कॉइल यूनिट के इंस्टॉलेशन डिटेल्स, सेक्शन और साइड व्यू के द्वारा। तो चलिए सबसे पहले हम ऑटोकैड फाइल ओपन करते हैं ताकि हम इसको डिटेल में देख सकें। सीलिंग माउंटेड फैन कॉइल यूनिट सेक्शन डिटेल्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं फैन कॉइल यूनिट जो सीलिंग में माउंट किया जाता है उसे सीलिंग माउंटेड फैन कॉइल यूनिट कहते हैं। फैन कॉइल यूनिट दो प्रकार के होते हैं। एक होते हैं डीएक्स सिस्टम टाइप यानी डायरेक्ट एक्सपेंशन सिस्टम जो रेफ्रिजरेंट के द्वारा आउटडोर यूनिट से कनेक्ट किए जाते हैं। सेकेंड टाइप ऑफ फैन कॉइल यूनिट जो होते हैं जिसे चिल वाटर फैन कॉइल यूनिट कहा जाता है, जो चिलर्स के द्वारा सप्लाई और रिटर्न लाइन के थ्रू चिल वाटर सप्लाई और रिटर्न लाइन के थ्रू कनेक्ट किया जाता है। तो दोनों केसेस में फैन कॉइल यूनिट की टर्मिनोलॉजी सेम होती है, सिर्फ कूलिंग कॉइल डीएक्स सिस्टम पे चलती है और चिल वाटर सिस्टम की कूलिंग कॉइल चिल वाटर यानी पानी पे चलती है। अब हम इस इंस्टॉलेशन डिटेल्स को थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे। यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं ये फैन कॉइल यूनिट है। ये यहाँ पे सप्लाई एयर डक्ट फैन कॉइल यूनिट के स्टार्टिंग पे यहाँ पे कनेक्ट की जाती है। तो आइए सबसे पहले अब देखते हैं फैन कॉइल यूनिट के हैंगिंग डिटेल्स। ये वाइब्रेशन आइसोलेटर के द्वारा और थ्रेडेड रॉड के द्वारा स्लैब में, कंक्रीट स्लैब या हॉलो कोर स्लैब में इसे कनेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट इसको हैंगर्स पे कनेक्ट किया जाता है। फिनिश फ्लोर लेवल, सॉल्ट सीलिंग एंड दिस इज योर स्लैब। तो स्लैब और फॉल सीलिंग के बीच में फैन कॉइल यूनिट की इंस्टॉलेशन की जाती है। फैन कॉइल यूनिट के लिए अप और डाउन क्लियरेंस का होना जरूरी है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं फैन कॉइल यूनिट के पीछे ग्रीन कलर का प्लीनम बॉक्स बनाया गया है। प्लीनम बॉक्स की आवश्यकता हमें रिटर्न एयर डक्ट और फ्रेश एयर डक्ट कनेक्ट करने के लिए होती है, यानी रिटर्न और फ्रेश एयर मिक्सिंग के लिए हमें फैन कॉइल यूनिट के पीछे एक प्लीनम बॉक्स कनेक्ट करना होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सप्लाई एयर फैन और या आप इसको ब्लोअर भी कह सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट हमारा होती है कूलिंग कॉइल। ये कूलिंग कॉइल जैसे कि मैं आपको बता रहा था, ये डीएक्स सिस्टम पे रेफ्रिजरेंट के द्वारा कूल की जाती है और चिल वाटर सिस्टम पे कूलिंग कॉइल वाटर के द्वारा कूल की जाती है। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है फैन कॉइल यूनिट का फिल्टर्स, यानी फैन कॉइल एंड फिल्टर्स कंबाइंस टू मेक अ फैन कॉइल यूनिट। इसके बाद जैसे कि मैं आपको बता रहा था इसे प्लीनम बॉक्स से कनेक्ट किया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रिटर्न डक्ट ओपनिंग है। नेक्स्ट इसे पीछे से या साइड से या टॉप से डिपेंडिंग ऑन द रिक्वायरमेंट एंड द स्पेस अवेलेबिलिटी फ्रेश एयर डक्ट भी फैन कॉइल यूनिट को कनेक्ट की जाती है। अगर दीवार में फ्रेश एयर डक्ट जो दीवार से पेनिट्रेट होकर आ रही है वहां पर ही अगर ये फायर रेटेड वॉल है तो इसे फायर रेटेड डैम्पर भी यहाँ पर इंस्टॉल करना होता है। अपार्ट फ्रॉम द वॉल्यूम डैम्पर आपको यहाँ पे एक फायर डैम्पर की भी आवश्यकता होती है। दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे प्लीनम बॉक्स में जरूरी होता है कि प्लीनम एक्सेस डोर फॉर फिल्टर्स रिमूवर डोर एक्सटेंड एंटायर लेंथ ऑफ द प्लीनम विड्थ, यानी फिल्टर्स क्लीनिंग के लिए हमें यहाँ पे एक्सेस डोर भी बनाना होता है। और सीलिंग में भी अगर ये टाइल सीलिंग है तो इसकी एक्सेस डोर की आवश्यकता नहीं होती है। अगर ये जिप्सम बोर्ड सीलिंग है तो आपको जिप्सम बोर्ड सीलिंग में भी कंप्लीट साइज जो है नीचे से आपको उसका एक्सेस डोर बनाने की आवश्यकता होती है। फ्रेश एयर डक्ट जो हमें बाहर से आ रही होती है, फ्रेश एयर डक्ट ट्रीटेड और अनट्रीटेड भी होती है। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट, अब मैं आपको इसको एक्चुअल किस प्रकार से फैन कॉइल यूनिट दिखता है ये मैं आपको एक पिक्चर के द्वारा समझाने जा रहा हूँ। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं ये पीछे से हमें फैन नजर आ रहा है, पीछे की साइड पे यहाँ पर फैन इंस्टॉल है और कॉइल, ये हमारी कॉइल की इंस्टॉलेशन है जो यहाँ से नजर आ रही है। दूसरी हमारी ये फिल्टर नजर आ रहा है जो बाहर रखा हुआ है, जो इसके पीछे यहाँ पर फिल्टर इंस्टॉल होगा। इस पर्टिकुलर पार्ट को हम कंडेंसेट ड्रेन पैन कहते हैं। कंडेंसेट ड्रेन पैन की आवश्यकता हमें फैन कॉइल यूनिट और एयर हैंडलिंग यूनिट में कंपलसरी होती है, क्योंकि जो कंडेंसेशन हमें कूलिंग कॉइल से होती है, जो वाटर ड्रॉपलेट्स गिरते हैं उसे प्लम्बिंग की किसी भी नियरेस्ट ड्रेन से कनेक्ट किया जाता है और उसे कंडेंसेट ड्रेन पैन कहते हैं।
एक और इम्पोर्टेंट चीज आप यहाँ पर देख सकते हैं, या जिसको थोड़ा सा समझ में नहीं आया मैं आपको बताता हूँ। इस पिक्चर के फैन कॉइल यूनिट में और इस फैन कॉइल यूनिट में एक थोड़ा सा डिफरेंस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फैन की जो असेंबली है वो सबसे पहले है, और उसके बाद यहाँ पे कॉइल है, देन फिल्टर है। और इस टाइप के फैन कॉइल यूनिट में आप देख सकते हैं यहाँ पे फैन की असेंबली सबसे पीछे है, यानी फिल्टर है, फैन है, देन सामने उसके कॉइल है। तो ये दो टाइप के फैन कॉइल यूनिट होते हैं, यानी जिसे ड्रॉ थ्रू और ब्लो थ्रू फैन कॉइल यूनिट भी कहा जाता है। यानी ब्लो थ्रू फैन कॉइल यूनिट में फैन कॉइल के पीछे होता है, यानी ये कॉइल के पीछे से हवा फेंकता है। ड्रॉ थ्रू फैन कॉइल यूनिट टर्मिनोलॉजी में फैन जो है कॉइल के सामने होता है, जो हवा सामने से खींचता है। तो ये दो डिफरेंट टर्मिनोलॉजी है फैन कॉइल यूनिट में फैन की असेंबली के प्रकार हिसाब से।